सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल एल पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं वीवो V29 के फ़ोन में अपने फ़ोन का वॉल्यूम कैसे बढ़ाएं। इस वीडियो में आपको हम पूरी जानकारी बताएंगे। अगर वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो तो इसके लिए आपको सेटिंग ओपन कर लेना। अगर गाइस हमारी वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। सेटिंग ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जब इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो वॉल्यूम बढ़ाने का आ चुका है। कोई भी वॉल्यूम यहाँ से बढ़ा सकते हो। इसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन अगर ऑन कर देते हो तो जब ऑन कर दोगे तो यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाओगे तो 150 वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर ऑफ रहेगा तो 100% बढ़ेगा आवाज़ उसकी। इसी प्रकार से आपको सेटिंग करना है और कुछ भी नहीं करना है। और मैं आगे की जानकारी बता देता हूँ आपको। एक बार बैक आ जाते हैं। इस प्रकार से करने के बाद कोई भी वॉल्यूम यहाँ से बढ़ा सकते हो। अगर गाइस हमारी वीडियो आपको पसंद लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।